from Pratapgarh to Bhopal is arriving on platform number 5. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1218 प्रतापगढ़ भोपाल एक्सप्रेस प्रतापगढ़ से चलकर भोपाल को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 5 पर आ रही है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 150708 Amritsar Katihar Express from Amritsar to Katihar is arriving on platform number 9. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 157008 अमृतसर कटिहार एक्सप्रेस अमृतसर से चलकर कटिहार को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 9 पर आ रही है। धन्यवाद।